दोस्तों, ये डिलीवरी बॉय अपना सामान ले जा रहा होता है, तभी उसे एक लड़की और लड़का देख लेते हैं और डिलीवरी बॉय के कार्टून में से आई फोनों को गिराने लगते हैं और वे डिलीवरी बॉय वहां से चला जाता है। फिर वह लड़की और लड़का अपने आईफोन को उठा लेते हैं। जब डिलीवरी बॉय सामान देने को लड़के के पास जाता, लड़का अपना सामान लेने के लिए आता है तो उसे कार्टून में कुछ नहीं मिलता, जिससे वह बहुत हैरान हो जाते हैं और फोनों की आईडी ट्रैक कर लेते हैं। दोस्तों, जो उसे लड़की और लड़का के साथ आगे हुआ, उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले अपने पापा के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वह दोनों लड़के फोन की लोकेशन पर चले जाते हैं और उन्हें वहां पर वह लड़की और लड़का मिल जाते हैं और वह उन पर से अपने आईफोनों को ले लेता है और वह वहां से भाग जाते हैं। माँ के लिए कमेंट में लाल दिल भेजें।